نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أيها الذين آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا قمتم الى الصلاة جب تم کھڑے ہو نماز کی طرف یعنی نماز کے لیے جب اٹھو تو نماز سے پہلے وضو کر لو پھر وضو کی تھوڑی سی تفصیل بتائی گئی یاد رکھیے کہ نماز کے لیے تازہ وضو بہتر ہے اگرچہ ضروری نہیں اگر پہلے سے وضو موجود ہو تو اس سے بھی نماز ادا ہو سکتی ہے پھر وضو سے پہلے نیت بھی فرض ہے اگر آپ بغیر نیت کے ویسے ہی ہاتھ منہ دھو رہے ہیں تو وہ وضو کے لیے کافی نہیں پھر وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھنا بھی ضروری ہے اعضاء کو ترتیب سے دھونا ضروری ہے اور ان کے درمیان وقفہ نہیں ہونا چاہیے یعنی یہ نہیں کہ ایک دفعہ آپ منہ دھو لیں پھر 15 منٹ کے بعد جا کے بازو دھوئیں نہیں ایک ہی سٹریچ میں وضو کرنا چاہیے تسلسل کے ساتھ یکے بعد دیگرے تمام اعضاء کو دھونا چاہیے پھر یہ اہتمام بھی رہے کہ وضو کے دوران جسم کا کوئی عضو جسے دھونا لازم ہے اس میں سے کوئی حصہ بھی خشک نہ رہے اور کوئی بھی حصہ 3 دفعہ سے زیادہ نہ دھویا جائے کیونکہ اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم اور زیادتی سے تعبیر کیا تو ارشاد باری تعالیٰ ہے فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ اپنے چہروں کو دھو وَأَيْدِيَكُمْ اور اپنے ہاتھوں کو إِلَى الْمَرَافِقِ کوہنیوں تک یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے چہرے کا ذکر ہے پھر ہاتھوں کا ذکر ہے کیونکہ ہاتھوں کے ساتھ پھر بازوؤں کا بھی ذکر ہے کوہنیوں تک اس لیے ترتیب میں تھوڑا سا فرق ہے سنت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی پاکیزگی کا جب کام کیا جائے تو سب سے پہلے ہاتھوں کا پاک ہونا ضروری تو پہلے چہرہ پھر اس کے بعد ہاتھ کوہنیوں تک مرافق کا لفظ ہے مرفق کی جمع ہے ریف قاف اس کا روٹ ہے رفق کا معنی ہوتا ہے نرم سہل تو مرفق کیا ہوتی ہے کہ جس سے انسان سہولت پکڑتا ہے آپ کوہنی پہ ٹیک لگا لیتے ہیں کوہنی ٹیک کر سو بھی جاتے ہیں تو مرفق وہ چیز ہوتی ہے جس کے سہارے سے آرام یا فائدہ حاصل کیا جائے یہاں پر جسم کے ظاہری حصے جو دن رات ایکسپوز ہوتے ہیں انہیں خاص طور پر دھونے کا حکم مل رہا ہے یعنی عام طور پر ہمارے ہاتھ اور بازو ننگے ہوتے ہیں پھر اسی طرح چہرہ ننگا ہوتا ہے پاؤں ننگے ہوتے ہیں ان حصوں پر میل کچیل اور ڈسٹ زیادہ ہوتی ہے اس لیے خصوصی طور پر ان کے دھونے کا حکم دیا جا رہا ہے اور اس کے علاوہ سر کا مسا اور سر میں کان بھی شامل ہیں تو وہ بھی ہمیں سنت سے معلوم ہوتا ہے پہلے میں ان آیات کی ہلکی سی وضاحت کروں گی پھر میں وضو کا مسنون طریقہ احادیث کی روشنی میں آپ کو بتاؤں گی انشاءاللہ تو فرمایا کہ اپنے چہروں کو دھو لو اور اپنے ہاتھوں کو بھی الی المرافق کوہنیوں تک وامسحوا برؤوسکم اور اپنے سروں کا مسح کرو وارجلکم اور اپنے پاؤں کو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ برؤوسکم ہے اور ارجلکم ہے بالکل ایسے ہی جیسے ایدیاکم ہے ایدیاکم اس پہ زبر ہے اور ارجلکم بھی اسی کے وزن پر ہے اس لیے یہاں سے پاؤں کے دھونے کا بھی حکم مل رہا ہے اور خاص طور پر جب آگے کہا گیا الی الکعبین تخنوں تک تو اس سے مزید تاکید ہو جاتی کیونکہ اگر مسح کا حکم ہوتا تو تخنے کی بات کرنا ضروری نہ تھا اور اپنے پاؤں کو دھو لو تخنوں تک وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو صرف وضو کافی نہیں فَطَّهَّرُوا تو تم پاک ہو جاؤ یعنی یہاں پھر اب غسل کی ضرورت ہوگی تو آئیے اب ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ وضو کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے اور وضو کرنا جو ہے وہ کیوں ضروری ہے اس میں اب آپ اچھی طرح اس کو غور سے سنیے اور اس پہ توجہ بھی رکھیے کہ کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو درست کر لیجئے اس لیے اس کی تذکیر ضروری ہے اور ہم میں سے ہر شخص یہ احادیث سنتے وقت اپنا اپنا جائزہ لے کے کہیں کوئی کمی تو نہیں اچھا یہ دیکھیے کہ ان احادیث کو پڑھانے اور بتانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ الحمدللہ اب تک آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں وضو بھی کر رہے ہیں
लेकिन आपके पास दलील नहीं है, कुरान में पूरा तरीका तो नहीं लिखा हुआ, सिर्फ फराइज लिखे हुए। मैं असल में ये बात छोटी सी इसलिए कर रही हूँ कि आप ये ना समझें ये सब बातें तो हमको पता ही हैं, इसलिए और फिर दोबारा पढ़ने का क्या फायदा। एक होता है इल्म होना और एक होता है यकीनी इल्म। इल्म और यकीनी इल्म में फर्क होता है, और यहाँ आपके आने का मकसद भी यही है कि यकीनी इल्म में इजाफा हो ताकि आपके आमाल में और पुख्तगी हो, रासिखीन हो जाए, पूरे एतमाद और यकीन के साथ काम कर सके, और अगर कोई पूछे तो आपको दलील याद हो, अगर याद ना भी हो तो कम अज कम इतना एतमाद आपको अपनी जात पे हो कि कोई आपको ना हिला सके। चलिए, अच्छा यहाँ थोड़ी सी मैं वजू की तारीख आपको हल्की सी बता देती हूँ कि जब नमाज फर्ज हुई उसी वक्त वजू का हुक्म भी दिया गया। इब्तदाए इस्लाम में हर नमाज के लिए वजू करना जरूरी था, लेकिन फतह मक्का के बाद आपने वजू किया और जुराबों पर मसा किया और एक वजू से कई नमाजें भी पढ़ी। ये देखकर हजरत उमर ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आपने वो काम किया है जो आज से पहले नहीं करते थे, यानी आप हर नमाज के लिए ताजा वजू करते, आज आपने एक ही वजू से कई नमाजें पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने भूल कर नहीं कसदन यानी जानबूझकर ऐसा किया है। ये मुस्नद अहमद की रिवायत है। और जानबूझकर आपने ऐसा क्यों किया? ताकि उम्मत के लिए सहूलत हो जाए। फिर इसी तरह ये भी याद रखिए कि वुजू जो है अल्लाह ताला के तकर्रुब का जरिया है। वुजू के बगैर नमाज कबूल नहीं होती। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु अन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम فذكر احاديث منها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة احدكم اذا احدث حتى يتوضا رواه مسلم। حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی حدیثیں بیان کی جن میں سے ایک یہ تھی کہ آپ نے فرمایا अल्लाह ताला बेवुजू की नमाज कबूल नहीं करता यहां तक कि वो वुजू कर ले। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। वुजू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला वुदूअ लिमन लम यज़कुर इस्मल्लाह अलैह, उस शख्स का वुजू नहीं जो बिस्मिल्लाह ना पढ़े। यानी शुरू करते हुए बिस्मिल्लाह कहना जरूरी है। अब सवाल यह पैदा होता है कि वुजू करने का फायदा क्या है? यानी हम बज़ाहिर तो बसा औकात नापाक नजर नहीं आते, कोई दाग धब्बा नहीं, कोई गंदगी नहीं हमारे जिस्म पर, तो फिर हम वजू क्यों करें? इसके बारे में हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा हौज अदन और एला के फासले से भी ज्यादा बड़ा है। यानी जो आपको हौज कौसर नसीब होगा उसकी डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं। अदन यमन का एक इलाका है और एला शायद फलस्तीन का है। यानी बहुत लंबा, बहुत चौड़ा और बहुत बड़ा होगा। उसका पानी बर्फ से ज्यादा सफेद और शहद और दूध से ज्यादा मीठा है। इस पर रखे हुए बर्तन तादाद में आसमान के तारों से भी ज्यादा है। क़यामत के रोज में दूसरी उम्मत के लोगों को इस तरह अपने हौस पर आने से रोकूंगा जिस तरह कोई आदमी दूसरे आदमी के ऊँटों को अपने हौस पे आने से रोकता है। सहाबा कराम ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमको उस रोज पहचान लेंगे? यानी इतनी मखलूक होगी, इतना हुजूम होगा, तो आप हमें पहचान लेंगे कि हम आपकी उम्मत के लोग हैं? ऑब्वियसली सहाबा कराम को तो आप पहचानते थे, लेकिन अब आपकी उम्मत में से हम भी हैं, हा? तो हमारी क्या आइडेंटिटी होगी वहां पर? आपने फरमाया, हाँ, वुजू के बायस तुम्हारे हाथ पांव इस कदर रोशन और चमकदार होंगे कि ऐसे निशान किसी दूसरी उम्मत के लोगों के लिए नहीं होंगे। यानी जो आज़ा हम दिन में कई बार धोते हैं, क़यामत के दिन उस अंधेरे में ये चमकना शुरू हो जाएंगे और इनकी चमक की वजह से उम्मत मुस्लिमा पहचानी जाएगी। एक और रवायत में आता है कि जो जितना चाहे इस चमक को बढ़ा ले। तो वुजू का बहुत बड़ा फायदा क्या है कि क़यामत के दिन ये हमारी पहचान होगा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके जरिए हमें पहचानेंगे और अपने हौस से पानी पिलाएंगे और शफात करेंगे। और अगर हाथ मुंह काले लेकर गए
कभी वजू ही नहीं किया तो फिर कैसे पहचानेंगे आप, अपनी जबान से जाके क्या यकीन दहानी कराएंगे। फिर इसी तरह वजू का एक और फायदा यह है कि जो शख्स वजू करता है, आपने फरमाया मन तवद्दा फअहसन अलवुदू ثم قام الى الصلاه خرجت من ذنوبه سمعه وبصره ويداه ورجليه। इसका माना क्या है, जिसने वजू किया और बहुत अच्छी तरह वजू किया, फिर नमाज के लिए खड़ा हुआ, उसके गुनाह उससे निकल जाएंगे, उसके कानों से, उसकी आंखों से, उसके हाथों से और उसके पांव से। यानी अगर कोई शख्स वजू करता है तो उससे उसके जिस्म के गुनाह धुल जाते। फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स मुकम्मल वजू करके ये दुआ पढ़े, कौन सी दुआ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहू व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु इल्ला फुतिहत लहू अबवाबुल जन्नतिस समानियतु यदखुलु मिन अय्यहा शाअ रवाहु अहमद व मुस्लिम। अगर कोई शख्स मुकम्मल वजू करके ये दुआ पढ़े, ये जो अभी मैंने पढ़ी है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह से तर्जुमा है इसका कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं, तो उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए जाते हैं कि जिससे चाहे दाखिल हो जाए। यानी अच्छी तरह वजू करके दुआ पढ़ने का ये फायदा है। याद रखिए कि वजू के बीच में दुआएं नहीं हैं, बल्कि मसनून दुआ वजू के आखिर ही की है। इसी तरह एक और दुआ भी है, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुततहिरीन। अल्लाह मुझे बहुत तौबा करने वाला बना दे और पाक साफ लोगों में से बना दे। इसका तर्जुमा ये है। अब आप देखें कि क्या कुछ फायदे हैं। नंबर एक ये कि क्यामत के दिन इंसान की पहचान होगी। नंबर दो ये कि दुनिया में इंसान के गुनाह साथ के साथ धुलते चले जाते हैं। नंबर तीन ये कि उस शख्स के लिए जो वजू के बाद ये दुआ भी पढ़े तो जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि अत्तहूरु शत्रुल ईमान, पाकिजगी जो है वो ईमान का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। ईमान ही मुकम्मल नहीं होता। वजू करते हुए यानी इब्तिदा तो आपने कर ली, बिस्मिल्लाह पढ़ ली, फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर वजू के साथ मिसवाक की तरगीब दी है। अन अबी हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك مع كل وضوء। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मेरी उम्मत की तकलीफ का मुझे एहसास न होता तो मैं हर नमाज के साथ मिसवाक करने का हुक्म दे देता, यानी कंपल्सरी कर देता इसको। लेकिन अगर कोई शख्स वॉलंटरली खुद करता है खुशी से, तो आपने फरमाया अस्सिवाकु मतहरतुल लिल्फमे मर्दातुल लिर्रब्बी। मिसवाक मुंह की पाकिजगी और रब ताला की खुशनुदी का सबब है। फिर इसी तरह अगर रोजा ना हो तो वजू करते वक्त नाक में अच्छी तरह पानी चढ़ाना चाहिए और हाथ पांव की उंगलियों और दाढ़ी का खिलाल करना मसनून है। यानी वजू अच्छी तरह करने का मतलब क्या है कि तमाम आज़ा पूरी तरह धुल जाएं, कुछ भी उसमें से खुश्क न रहे, हत्ता के नाक के ऊपर के हिस्सों तक पानी चढ़ाना ज्यादा सवाब का बायस है और बाज़ों का ये बहुत सी बीमारियों का इलाज भी बनता है। और इसी तरह हाथ और पाँव की उंगलियों में खिलाल, हाथ का खिलाल तो इस तरह होता है एक हाथ दूसरे हाथ में डाल देते हैं, और इसका भी मकसद ये कि अगर कोई चीज अटक गई है या खुश्क रह गई है या जमी रह गई है और सामने नजर नहीं आई तो वो भी धुल जाए। और इसी तरह अगर कोई अंगूठी वगैरह पहनी तो उसको हिलाना ये भी मसनून है। इसी तरह पाँव की उंगलियों को भी खिलाल करना, और पाँव का खिलाल हाथों से मुख्तलिफ होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजू अच्छी तरह करो, हाथ पाँव की उंगलियों में खिलाल करो, और अगर रोजा ना हो तो नाक में पानी अच्छी तरह चढ़ाओ। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू करते हुए दाढ़ी का खिलाल करते थे। खिलाल क्या होता है, खिलाल खलल से है, यानी अपनी उंगलियों को उसके अंदर फेरना, यानी जैसे बालों में उंगली फेरते हैं ऐसे। फिर इसी तरह सर का मसा करना,
इसका मसनून तरीका क्या है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर का मसा इस तरह किया कि अपने दोनों हाथ आगे से पीछे ले गए और पीछे से आगे लाए, यानी पहले सर के अगले हिस्से से शुरू किया और दोनों हाथों को गुद्दी तक ले गए, फिर जहां से शुरू किया था वहीं तक वापस ले आए। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। सर के साथ कानों का मसा भी जरूरी है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास वुजू का तरीका बताते हुए फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर का मसा किया और अपनी शहादत की दोनों उंगलियों से दोनों कानों के अंदर और अपने दोनों अंगूठों से दोनों कानों के बाहर के हिस्से का मसा किया। इसी तरह पगड़ी पर भी मसा किया जा सकता है, लेकिन स्काफ पर मसे की कोई दलील नहीं है या दुपट्टे पर। हजरत मुगीरा बिन शोबा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू करते हुए पेशानी के बालों, पगड़ी और मौजों पर मसा किया, फिर इसी तरह वुजू करके पहने हुए जूतों और मौजों और जुराबों सब पर मसा हो सकता है। वुजू के आजाम में से कोई हिस्सा खुश्क नहीं रहना चाहिए। हजरत अनस फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा जिसके पाँव में वुजू करने के बाद नाखून जितनी जगह खुश्क थी, नहीं बहुत थोड़ी सी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया कि वापस जाकर अच्छी तरह वुजू करो। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा जिसने एड़ी नहीं धोई थी, यानी ऊपर ऊपर से पानी डाल लिया तो पीछे से एड़ियां खुश्क थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वैलुल लिल आकाब मिनन नार, खुश्क एड़ियों के लिए आग का अजाब है। यानी वुजू की जो सुस्ती है ये मामूली सुस्ती नहीं है। फिर इसी तरह वुजू के बाद पानी खुश्क करना या तौलिया का इस्तेमाल करना या ना करना दोनों तरह दुरुस्त है। हजरत आयशा फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक कपड़ा था जिससे आप वुजू के बाद बदन पूंछते थे, और खुसूसी तौर पर सर्दी के मौसम में अगर जज्ब कर लिया जाए पानी तो ज्यादा बेहतर है, वरना तो हुक्म यह है कि जितने कतरे जब तक टपकते हैं उतने गुनाह झड़ते चले जाते हैं। हजरत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल जनाबत का तरीका बयान करते हुए फरमाती हैं कि आपने गुस्ल के बाद अपने दोनों पांव फिर धोए, यानी आखिर में। इसके बाद मैंने आपको तौलिया दिया तो आपने वापस कर दिया, यानी एक और मौके पर तौलिया इस्तेमाल नहीं किया। तो इससे क्या पता चलता है कि दोनों तरीके दुरुस्त हैं। बाज़ूकत ऐसा था ना, बहुत गर्मी होती है, इंसान नहाता है तो सोचता है कि कपड़े भी थोड़े ठंडे हो जाए तो बेहतर है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू करते हुए एक एक मर्तबा भी आजाद हुए, यानी इससे पता चलता है अगर पानी कम हो तो एक मर्तबा भी सारे आजा को धोना काफी है। और वैसे मसनून तरीका क्या है कि तीन तीन बार धोया जाए। एक और रिवायत में हजरत अब्दुल्लाह बिन जैद से है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू किया और दो दो मर्तबा आजाद हुए, यानी अगर पानी इतना है कि तीन दफा नहीं धो सकते तो एक की बजाय दो दफा भी धो सकते हैं। हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन अल आस रिवायत करते हैं कि एक देहाती ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वुजू का तरीका दरियाफ्त किया, यानी एक बद्दू आया और उसने पूछा वुजू कैसे करते हैं, तो आपने उसे तीन तीन बार वुजू के आजाद धोकर दिखाए और फरमाया वुजू का तरीका ये है, जिसने इससे ज्यादा मरतबा धोया उसने बुरा किया, ज्यादती की और जुल्म किया। तो ये बात याद रखिए कि वुजू की नीयत से तीन दफा से ज्यादा न धोए, इससे वो विश्वास और जो वहम है वो भी कंट्रोल होता है, जो एक नफसियाती बीमारी बाज़ोकत लोगों की बन जाती कि वो धोते चले जाते हैं और पानी बहाते चले जाते हैं और फिर भी उनकी तसल्ली नहीं होती, वो समझते हैं कि अभी तक नापाक है और कोई हिस्सा खुश्क न रह गया। उसमें यह कि एक दफ़ा में अगर रह गया तो दूसरी दफ़ा में हो जाएगा, दूसरी दफ़ा में नहीं तो तीसरी दफ़ा में, लेकिन एक इससे ज़्यादा की इजाज़त ही नहीं है। बाज़ लोग आपसे भी हो सकता मसला पूछे कि मैं कई कई दफ़ा अब धोती हूँ अपने आज़ा को, तो उनको बताइए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया और आप भी तीन दफा के आगे मत धोएं चाहे दिल की तसल्ली ना हो, क्योंकि इसका इलाज ही यही बताया गया कि उससे ज्यादा धोया ना जाए, वहां रोक ले अपने आप को तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आदत टूट जाएगी। वजू करने के बाद बेमकसद या फजूल बातें नहीं करना चाहिए।